सेकंड। अबे वो देख ट्रेन आ गई, चल जल्दी। साला तुम्हारा हर बार का यही नौटंकी रहता है। अबे साले, अबे सामान ले जाने से पहले पूछ तो लेता, क्या पता तुम कूलियों को देने के लिए मेरे पास पैसे हैं या नहीं। अरे साहब, ऐसा थोड़ी हो सकता है कि आपके पास पैसे ना हो, कुछ दे देना थोड़ा बहुत। अच्छा ठीक है, ले चलो। और अभी तो रुको। अबे वहाँ कहाँ पहुँच गया, इधर आओ। साले तू यार तुम्हारी खांसी देख के तो हम डर जाते हैं कि कहीं हमारा सामान लेके ना भाग जाओ तुम। अरे नहीं साहब, चोर नहीं हैं हम, मेहनत की रोटी खाते हैं। अच्छा। क्लाइमैक्स अभी बाकी। सारी बात